अलहमदल्ह रबीअलमीन वसला तो वसलाम अला रसूल करीम अट्ठारह सौ की जंग आज़ादी जब हुई अंग्रेज़ बाहर से आया हुआ बर हिंदु, हिंदुस्तान पर था, उसके ख़िलाफ़ बगावत थी वो इस पर इनशा कभी बाद में गुफ्तगू करेंगे मगर उन्होंने एक बात का राज पा लिया था कि ये मुसलमान अपने दीन के लिए जान देने से भी दरेग नहीं करते उसके बाद उस वक्त के हिंदुस्तान में भी और आज तक भी वही ताकतें जो दुनिया पर दुनिया के निज़ाम पर काबिज हैं उन्हें मालूम है कि दीन एक ऐसा टूल है दीन एक ऐसा इस्क्रू ड्राइवर है जिसे हम जम्बूर कहते हैं प्लास कहते हैं वो है कि जो हर जगह बेहतरीन काम दे सकता है आप केमो जानते हैं कैमो क्या होता है ना फ़ौजों की असलाह में उनकी जो टैंक होते हैं फौजियों के लिबास होते हैं इस तरह खाकी और हरे रंग के उस पर धब्बे पड़े हुए होते हैं कि ऊपर से अगर कोई देखे तो ऐसा लगेगा जैसे मिट्टी है कहीं थोड़ी सी घास लगी हुई है क्यों अफराज कहते हैं उसे ना जैसे अपना गिरगिट है रंग तब्दील करके उसी तरह हो जाता है जैसे वो दरख्त होता है उसे पहचानना मुश्किल हो जाता है उसके बाद से उन्होंने यही तरीका इस्तेमाल किया कि हम अगर कहीं खड़े हुए होंगे साफ नजर आ जाएंगे मुसलमानों को मुसलमानों ही के दरमियान से ऐसी ताकत लेकर आओ जो ऐसा लगे कि वो उनके दीन पे काम करने वाली हैं आज तक यही हाल है वतन अजीज में जो मसाइल मौजूद हैं वो मौजूद हैं थोड़ी देर के लिए उनसे सरफे नजर कर लीजिए और एक बात पर गौर कीजिए सिर्फ ना कि ये क्या वजह है कि अचानक एक आम सा इंसान एक आम सा मौलवी किसी छोटी सी मस्जिद में तकरीरें करने वाला वो किस तरह इतनी ताक़त हासिल कर लेता है कि हजारों लोग एक लम्हे में उसके साथ खड़े हो जाते हैं वो कौन है जो उनके जलसों के लिए रकम देते हैं हज़ारों आदमियों के खाने के खर्चे देते हैं और अंदाजा लगाइए कि हुकूमतें किस तरह कांपती हैं उनसे जो बहुत पढ़े लिखे आलिम दीन है हकूमतें नहीं कांपती उनसे और ये लोग ये वो लोग होते हैं जो तो दीन का नाम इस्तेमाल करते हैं आप भी मुझे कहेंगे आप भी कह देंगे कि दीनदारी तो हैं ये दीन के लिए काम कर रहे हैं इनकी पगड़ी देखिए जी हाँ इनके ये क्योंकि ये आम से ज़्यादा जो रिवाज है उससे ज़्यादा दीनदार बनकर आते हैं इनकी पगड़ी का साइज अगर बड़ा नहीं होगा छोटी सी दोपल्ली टोपी ओढ़ी रखी होगी तो आपके नज़र में इनका कोई मुक़ाम नहीं होगा इन्हें मालूम है कि अपनी दीनदारी का रोब किस तरह झाड़ा जाता है अगर इनके साफे इतने बड़े बड़े ना हो अगर इनकी आंखों में काजल ना लगा हुआ हो अगर इनकी इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ ना लगी हुई तो आम आ, आम आवाम पर इनका असर नहीं बैठेगा किस तरह ये इतनी ताकत इस्तेमाल करते हैं आप मुझे कहेंगे हाँ सही भाई भाई दीनदार हैं हमने अच्छा जा, जानते हैं दीनदार हैं मुझे नहीं मालूम किस जगह के हैं ये मैं गारंटी देकर कह सकता हूँ जिस शहर के भी हैं या जिस गांव के भी हैं उस शहर में चले जाइए आप कहीं से भी जाकर शराब मांगिए शराब मिल जाएगी आपको पाकिस्तान के हर शहर हर गांव की तरह जहाँ के ये रहने वाले हैं मौलवी साहब जो अभी धरना देकर आ रहे हैं ताज़ा ताज़ा इनके शहर में चले जाइए शराब आम आम मिलेगी आपको जो पीने वाले पी रहे होंगे आपको आजकल की जो जो भी ड्रग है जो नशा है आराम से भी करा होगा इनके थाने में ऐसे जो रिश्वत ले रहे होंगे डीसी करोड़पति बन चुके होंगे इनके यहां पर रहने वाले इन्हें उस वक्त दीन पर गुस्सा नहीं आता ये वो चीजें हैं जो खुदा ने हराम की हैं इन्हें उन हराम पर गुस्सा नहीं आता उस हराम पर ये धरना नहीं देते ये दीनदार इतने हैं कि अपना जलसा लेकर जाते हैं करोड़ों रुपए खर्च करते हैं और उसी वक्त इनके शहर में हजारों बेवाए हैं लाखों यतीम बच्चे हैं वो लोग हैं जो मजदूरी करके भी अपना पेट नहीं पाल सक रहे हैं उनकी मदद का इन्हें ख्याल नहीं है अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया किसी बेवा के लिए भाग दौड़ करने वाला ऐसा ही है जैसे किसी जहाद में भाग दौड़ करने वाला मुजाहिद इनकी शहर में कितनी बेवाएं होंगी उनके लिए उनके लिए ये धरने नहीं देते जुए के अड्डे बनाने बनाने के लिए उस शहर में ये अपनी ताकत इस्तेमाल नहीं करते शराब नशा रहा है इनके दीन पर कोई फर्क नहीं पड़ता कौन है ये लोग सोचो जरा मेरे भाइयों में मेरे अजीजों मैं आपकी इस एसरत दिलाना चाहता हूं मैं जिस गांव में पैदा हुआ हूं सारी जिंदगी मैंने वहां गुजारी है अपने चौक में खड़ा होकर जोर जोर से पुकारूं, आओ आओ इकट्ठे हो जाओ दस आदमी भी नहीं आएंगे भाई दस आदमी भी इकट्ठे नहीं होंगे ये कौन लोग हैं जो लाखों लोग इस्तेमाल कर लेते हैं कहाँ से सरमाया आता है कौन कंट्रोल करता है कौन इन्हें ये ये रेड लाइन देता है कि इन पर आपको अमल करना है पहचान है इनको ये अगर दीनदार हो तो इनका दीन इनके मोहल्ले से शुरू होगा चालीस घर इधर और उधर देखिए जा रहते हैं भूखा तो नहीं है कोई किसी के घर में आटा है या नहीं ये तीन बच्चे जिनका अल्लाह के सिवा कोई बारिश नहीं है आपकी देखभाल आपकी नगाह निगातफात के मुंतजर हैं क्यों नहीं होता है दीन का काम वहां ये दीन का काम सिर्फ बड़े बड़े ट्रकों पर लाउड स्पीकर लगा कर लबैक म्यूजिक के ऊपर लबैग देते दे, दे, दीन बन गया दीन का मजाक है याकाम हर चीज म्यूजिक बना लिया आपने उस वक्त दीन की खबर नहीं होती हमें किस तरह मुमकिन है कौन है कहां से आए हैं ऐसी ताकत किसने दी है इनको आंखें खोलो इन्हें भी पहचानो इस वक्त हमारे सियासी तौर पर मुआषी तौर पर इस वक्त जो जंग पाकिस्तान में है सारे नुमाया हैं उनमें हर किसी को मालूम है कि इनका ताल्लुक़ सियासी पार्टियों से है इनका ताल्लुक जो है ये फौज के चंद जनरल हैं ये सियासी लीडर हैं कौन पदकार है सबको मालूम है इस वक्तों है मगर ये कौन लोग हैं भाई इनको पहचानो और इनको ज़ाहिर करो इनके मुताल बताओ ये कौन है ये किस तरह नए नए लिबादे लेकर रोड़ कर आ जाते हैं मस्जिदों पर किस तरह इनके कब्जे हैं किस तरह कोई इनके यहां बोल नहीं सकता इतनी ताकत कहां से आई इनके पास और इनका दीन सिर्फ सड़कों पर आकर मुजाहरे करना ही क्या है इनका दीन यतीम मिस्किन की मदद करना नहीं है अगर इनके पास इतनी ताकत है और है तो इनके शहर बुराइयों से बदकारियों से फहाशियों से पाक क्यों नहीं है कभी सोचा अपने अल्लाह के वलियो रिजवी रखने से अलवी नाम रख देने से सिद्दीकी रहने से कोई उलमा नहीं बनते र, आ, अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह का फरमान है कहते हैं कि उलमा का मतलब इलम नहीं है हदीस की कसरत पर किसी से कोई उम्मा नहीं बनता खशियत खुदा खुदा का खौफ अगर किसी में नहीं है, आलिम नहीं है। किसका कौल है अब्दुल्ला इबन मसूद रजी अल्लाह तुमने फरमाया ये मदरसों से फारिग हो गए कागजों की डिग्रियां लेकर आ गए ये येमा बन गए ये मुफ्ती बन गए ये सनतें ले ली इन्होंने इनका दीन सिर्फ यही सिखाता है कि आठ आठ दिन तक सड़कों पर बैठे रहो इनका दीन ये नहीं सिखाता कि, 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 कि पहले किसकी मदद करनी है दीन के पहले उसूल कौन से हैं आंखें खोलो मेरे भाइयों मेरे अजीजों मेरे दोस्तों इन्हें भी पहचानने की कोशिश करो इनकी डोरियां यहां से नहीं हिलती यकीन मानो आपके मुलक से नहीं हिल रही हैं ये और आ, आपके मुलक में भी जो इन्हें पाल रहे हैं उन्हें मालूम है ये डोरियां कहां से हिल रही हैं पहचानने की कोशिश करो इन्हें यही मेरी बात है यही मैं समझाना चाहता हूं दीन वो है जो अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया उसका एक एक अहकाम दीन है अल्लाह के रसूल सलात की एक एक, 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 एक सुन्नत दीन है मगर सबसे पहले आपने वो अपनी जात पर अमल किया जब जंगे खंदक हो रही थी एक साहबी आए अल्लाह के रसूल भूखा हूं और अपना कपड़ा उठा के दिखाया एक पत्थर बंधा हुआ था अल्लाह के रसूल सलाम ने अपना जुब्बा उठाकर ऊपर किया दो पत्थर बंधे हुए थे यह है दिन मेरे भाइयों मौलियों का दीन नहीं है ढकोसलेबाजी है यह दुनिया की ताकत हासिल करने का तरीका है ये टूल्स हैं इनके पास इनका अगर दीन होता तो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों पर अमल करते इनके शहर अमन का गहवारा होते इनके शहरों में बदमाशी नहीं होती गुंडागर्दी नहीं होती फहाशी नहीं होती शराब नहीं बिक रही होती इनके थानों में पुलिस के इंस्पेक्टर रिश्वत नहीं ले रहे होते ड्रग नहीं बिक रही होती अगर सब कुछ हो रहा है और मैं यकीन से कह सकता हूँ हो रहा हो तो फिर कौन से दीन है ये पहचानने की कोशिश करो ये जितनी रोटियां खिलाओगे इतने और तंदुरुस्त हो जाएंगे ये ये दीन का ठकोसला है मेरे भाइयों मेरे अजीजों फिर कोशिश करो समझने की मैं जो बात कह रहा हूं पाकिस्तान इस वक्त घर के ही दुश्मनों में नहीं पांच तरफों से चार तरफा भी कोई ना कोई लड़ाई मुंह दे सकता है चार तरफा लड़ाई को मगर ये तो पता नहीं कितनी तरफा है भाई होश के नाखुन लो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन पर कारबंद हो जाओ उन लोगों की मदद करो जो दीन पर अमल कर रहे हैं जिनका दीन उनकी जिंदगी में नजर आता है उनके घरों में नजर आता है उनके मोहल्लों में नजर आता है यह है अल्लाह से डरने वाले मेरा रंग मुझे तोफीक दे कि हमें बसीरत की आंखें मिल जाएं वो रोशन दिल मिल जाए जो पहचान सके मेरा रब मुझे और आपको इन बातों पर अमल करने की अता फरमाए وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين